एक दिन जब बंदर और उसकी माँ बस पर बैठने जाते हैं, तभी बस कंडक्टर उन्हें लात मार देता है और दोनों गिर जाते हैं। वहां पर खड़े लोग उनका बहुत मजाक उड़ाते हैं। तभी बंदर उसकी माँ घर वापस लौट आते हैं और अगले दिन बंदर बाजार में नौकरी मांगता है। बंदर को नौकरी मिल जाती है। सुबह काम पर जाता है। बंदर रोज अलग अलग जगह पर कम पर जाता और कड़ी मेहनत करता। समय बीतता, बंदर बहुत पैसा कमा लेता है। बंदर पैसे पाकर बहुत खुश होकर घर आता और अपनी मम्मी को लेकर शोरूम जाता और एक नई कार लेता। फिर खुशी से शहर की सैर करते हैं।